आंधी पानी। अच्छा माहौल बाबा कहा है माहौल सब आओ फिर सब लोग आओ ना। मेरी अकेले थोड़ी खींच नहीं होगी। आओ गुरु आओ। छाते लटका दो ऐसे करके छाते तो मुझे नहीं है। वो खींच रहा है तुम क्यों बना रहे हो? तुम्हारे पास मोबाइल है, छाता नीचे रखो यार।